आवाज आ रही है? सुनाई पड़ रहा है कि नहीं सुनाई पड़ रहा है? आवाज आ रही है? 1 2 3 4। कुछ नहीं आ रहा, पता नहीं क्या करा रहे हो। तो उत्तर कैसे दे रहे हो? जब कुछ नहीं सुनाई पड़ रहा तो उत्तर कैसे दे रहे हो? ये तुम कौन हो? पंकज की वीडियो में कौन ऐड है? बहु मारेंगे, डोरेमोन है, पटक के गैजेट खोपड़ी मारेंगे। भैया कहाँ है तुम्हारे? भैया को बुलाओ। बदतमीज लड़का। तुम ही है ना जिसको लोग तबला सर बुलाते? तबले बहु मारते ना? सब लोग तब तक कॉपी किताबें निकालेंगे या नौटंकी नहीं हो रही है? सर वो कुछ पूछ रहा है, पहले वो बता दीजिए। चलो अरे अरे सॉरी सर, भाई है। भाई है कि बाप है तुम्हारे? क्या हो रहा है? वो ये क्लास चल रही, नौटंकी हो रही है। क्या बदतमीजी है ये? अरे लड़ रहा सर। लड़ रहा, थोड़ा यहाँ से। एक तो ऐसे भी लेट आते हो। अरे लैट्रीन चले गए थे तो हो गई लेट, उसमें क्या करें? लैट्रीन चले गए थे, सुबह नहीं जा सकते लैट्रीन। सर आपको क्या लेना देना यार, हम कभी भी जाए। हमको तो क्या ही लेना देना है, ये तो है ही है, हमको क्या लेना देना है। आ गए सब लोग बनियान पहन के, एक एक आदमी बनियान पहन के आया, ये नहीं कोई शर्ट पहन के चला है। चलो एक बात हम बता दे रहे हैं, पाइथागोरस थ्योरम तुच्चा टॉपिक है, एकदम सरल टॉपिक है, 10 दिन से पूरा नहीं हो रहा है। आज मैं पूरी करके रहूंगा, ये शपथ लेता हूं। आज कोई इंटरप्शन, समस्या और दिक्कत बर्दाश्त नहीं करूंगा मैं। क्या है? लैपटॉप लाओ, पिक्चर देखेंगे। पिक्चर देखनी ला। पढ़ा रहे ना? वो तो तुम 10 घंटे पढ़ा रहे हो, हम तो मर जाएंगे इंतजार कर करके। अरे महाराज थोड़ी देर और रुक जाओ, एक क्लास और ले लेने दो, फिर खेल लेना जितना खेलना हो। थोड़ी देर कितनी देर लग रही है? एमजीओ की वीडियो का जो इतनी देर लग रही। अच्छा देखो, 2 मिनट और रुक जाओ, मैगी वैगी खा लो जाके, फिर हम देते हैं। ठीक, फिर दे 2 मिनट में दे। 2 मिनट में नहीं दिया तो मम्मी से बता दे। अरे महाराज जाओ यार, साला माँ बेटा मिलके हमको पूरा पागल बनाए दे रहे हैं। तेरा चाय पी लीजिए आके। आ जाओ, गर्म है क्योंकि तो ला नहीं पाएंगे, वो पी लीजिए आके। अभी सही से कह रहे हैं, आ जाओ, नहीं तो फिर। अरे आ रहे महारानी, आ रहे हैं, क्या उसमें सही से कह दीजिए। गए? ओ का दिखाई नहीं पड़ रहा का? बूया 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 बूया। सर आप पढ़ाइए, सर पढ़ाइए। कर लो, ये करना पहले जरूरी है, हमारा पढ़ाना जरूरी नहीं है, बिल्कुल पढ़ाना जरूरी नहीं है। करो। अरे नहीं सर, आप पढ़ाइए। आज हमको पढ़ा लेने दो, जरा सा भी इंटरप्शन बर्दाश्त करने के मूड में नहीं हूं मैं। इतने छोटे से टॉपिक को इतना ज्यादा टाइम नहीं दे सकता। हमारे पूर्वजों माफ कर दो हमें। अरे तो पढ़ाओ ना, कौन मना कर रहा है? पढ़ाओ। दूसरे बनियान के लिए कहीं तक खुद चड्डी पहन पढ़ा रहे। वाह बेटा वाह। चलो बेटा, पाइथागोरस थ्योरम एकदम लुल्ली जी टॉपिक है, एकदम सरियल टॉपिक, परपेंडिकुलर। ला भैया हो गए 2 मिनट। मैगी बना ली तुमने? बना भी ली, खा भी ली, मुंह भी जला लिया, कटोरा भी गिरा दिया, सब अत्ती करके आए हैं। साफ किया? वो तुमको करना है। अच्छा देखो मेरे प्यारे पुत्र, कोई मक्खन वक्खन नहीं लगाना है, तुरंत लैपटॉप। अरे यार थोड़ी देर और चलाने दो यार, हट, नहीं देंगे लैपटॉप, हट। मम्मी देखो, अच्छा देखो, 5 मिनट बस, उसके बाद पूरा दिन तुम्हारा। ठीक? पूरा दिन नहीं, अगले 3 दिन हम पूरा चलाएंगे। अरे जाओ महाराज, धन्य, क्या बताएं। देखो ऐसा है, हम कुछ नहीं जानते, मुझे टॉपिक खत्म करना है, मैं बक रहा हूं। पढ़ना हो पढ़ो, नहीं पढ़ना है तो भाड़ में जाओ। परपेंडिकुलर, हाइपोटेनस। अरे हमारा दादा मुन्ना पाजी रहा का? हाँ दादी। ये पिच की आवाज कहाँ से आई? हमसे आई है पिच की आवाज। अजी तुम ही हो का तबला सर? हैं? बहुमारत हो सब, तुम्हारा चर्चा है? इमारत तो नहीं ना वो? अरे अब इनकी औकात है नहीं मार पाने की, ऑनलाइन क्लास ना। हैं? ऐसे बोला जाता है? गुरु भगवान होता है, गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देवो। अरे हाँ सिखाइए इसको, सब चीजें बहुत जरूरी है इसके लिए, बिल्कुल आदर सम्मान नहीं करता यहाँ। काहे आप नहीं सिखाते क्या? हम मैथ के टीचर हैं। मैथ के टीचर हो चाहे दुनिया के टीचर हो,
ये सब नहीं सिखाते तो यही होना चाहिए तुम्हारे साथ। अरे अरे क्या, अरे क्या, अरे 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 क्या है? यहाँ इतनी मेहनत से सैलरी आती, पट्ट से स्कूल दे दी जाती है और तुम लोग ये नहीं सिखा पा रहे। टीचर का सम्मान करना चाहिए। राज दुलारा लड़का था हमारा, गुंडा बना के भेज दिया। बाल देख लो, छू लो तो कांटे लगते हैं। अरे तो उसकी संगति है जी, तो हम क्या करें? आप घर में समझाया करो ना, घर में तो ज्यादा देर रहता। तो घर में रखने की फीस लेते क्या तुमसे, जो तुम हमको बता रहे हो? अरे यार, अरे अरे बोला तो मार। मैं इसको कंप्यूटर से बाहर निकालो, निकालो कंप्यूटर से बाहर निकालो। अरे निकालो निकालो, अरे छोड़ो छोड़ो, निकालो छोड़ो छोड़ो। चलिए सर पढ़ाइए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए सर पढ़ाइए, पाइथागोरस थ्योरम पढ़ाइए। भाव में जा पाइथागोरस थ्योरम। नरक हो गई जिंदगी एकदम। वैसे सर को परेशान ना करो, अब ज्यादा ना बजाओ, तबला का फटने का डर भी रहता है। बेटा तुम लोग ध्यान रखना, एक दिन स्कूल आओगे, उस दिन तुम तीनों खोपड़ी एक ना कर दी ना, तो मेरा नाम तबला नहीं, तब ढोलक रख देंगे। वैसे भी ढोलक ज्यादा अच्छा लगता नहीं। ढोलक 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 बोलो तो ऐसा लग रहा बज रही। अब मुझे किसी को पीटना है, हैं? अब मुझे किसी को पीटना है, अब मुझे किसी को पीटना है, पीटना पीटना, मुझे किसी को पीटना है। ला भाई, हो गया टाइम, हो गया टाइम हो गया। अगले 3 दिन अब हम आए।